ये बहुत ज़्यादा लड़ाका है। देखो ये इसको ना, ये जो ऊपर बिचार, इसको सिर्फ जूते खाने हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं। ये थोड़ा सा नहीं, ये देखा, ये तो ऐसे पड़ता है आगे में। ये वाला थोड़ा सा फ्रेंडली, अच्छा आवाज़ में भी देता है, ये खेलता है बहुत प्यारा, माशाल्लाह बड़े हो गए।